Hello guys and welcome back to my channel and I hope that you all are doing well. So today's video is actually my sudden plan. I was not planning to put this video up right now but I got a job, okay? Let's just come to the point. I got a job and it's a work from home based job. So after I got this, there were a lot of people who were asking me and who wanted to know the entire procedure and the whole functioning of the company for which I am working. So I thought, okay, since I also have a YouTube channel, I thought, why not put it up online so that it will be helpful to many other people जो चाहते हैं कि वो घर से बैठ के ही अपना काम कर सके. And अगर आपके पास उस type का time है and if you are a mother, if you are a homemaker, or if you are just a student, or if you are somebody who is preparing for something else, या फिर आप कोई और job भी already कर रहे हो but you still have some time and you want to utilize it to gain some more knowledge or to acquire some more skills, है ना. अगर आप ऐसा कुछ करना चाहते हो, there are a lot of people who have actually started working from home after COVID-19. So COVID-19 जो था वो एक बहुत ही बुरा फेज था सबके लिए बट फॉर सम पीपल इट हैज ऑल्सो बीन, आई थिंक आई कैन से दिस दैट फॉर सम अ स्मॉल प्रोपोर्शन ऑफ पीपल इट हैज बीन अ ब्लेसिंग इन डिसगाइज. कैन वी कॉल इट अ ब्लेसिंग? नो, वी कैन नॉट कॉल इट अ बेस्ट ब्लेसिंग बट वी कैन से दैट इट हैज बीन अ बिट यूजफुल फॉर देम. मतलब थोड़ा सा तो उन्हें उस चीज से फायदा हुआ है जो घर से कर रहे थे काम उन लोगों के लिए. बिकॉज जब ये आया पैंडेमिक तब ही कंपनीज को और सबको पता चला कि अच्छा घर से भी काम कराया जा सकता है, इट इज पॉसिबल. एंड दैट इज व्हेन कंपनीज लाइक बायजूस, अनअकैडमी एंड अदर बिग यूनिकॉर्न कंपनीज, यू कैन से दे आर यूनिकॉर्न्स राइट नाउ, दीज कंपनीज स्टार्टेड हायरिंग मोर एंड मोर पीपल फॉर डिफरेंट काइंड ऑफ पोजिशन विच आर पार्ट टाइम एज वेल एज फुल टाइम. सो लेट मी टेल यू गाइज, आई एम वर्किंग फॉर बायजूस द लर्निंग एप. So I think most of us must be knowing about it, but if you don't and if you wish to work, then this video will be very helpful for you because I will be sharing everything from the top to the bottom. कैसे apply करना है और कहाँ पे जाना होगा आपको apply करने के लिए, कितने rounds होते हैं, क्या क्या पूछा जाता है, how will you make your demo video, each and everything I will share with you. मुझे because I have been through it, because I also applied, मैंने like 4-5 महीने से ट्राई कर रही थी मैं और फाइनली हो गया था, लाइक लास्ट ईयर से ही ट्राई कर रही थी टू बी ऑनेस्ट. देन आई वेंट थ्रू ऑल द राउंड ऑफ इंटरव्यू एंड अभी मेरी ट्रेनिंग भी हो चुकी है, 2.5 मंथ्स हो चुके हैं और अभी मेरे को क्लासेस असाइन नहीं हुई है बट होपिंग फॉर द बेस्ट हो जाएंगी वो भी. तो आप बहुत लोगों को समझ ही नहीं आ रहा होगा व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट, सो डोंट वरी, आई विल brief everything in a step by step manner. Just keep watching this video, watch it from the beginning to the end, and also don't forget to like, share and subscribe to my channel and also press the bell icon so that you never miss my latest updates. So let's get into the video without any further ado and keep watching. Or if you have any doubts, kuch bhi hai, you can post in the comment sections below and I will surely get back to you. I hope this video will be helpful to you. So let's get into the video. So in this first part, मैं आपको पहले दिखाऊंगी the advertisement which is posted on LinkedIn through which you can apply. And right now there are open positions only for English. तो जब मैं apply कर रही थी that time they had open positions for science and also maths. I think those positions have become full right now. But don't worry, वो they keep renewing their portal और आते रहते हैं vacancies. Then you can keep preparing for it. And the meanwhile, if you are from English background, then you can watch this video and also इस वीडियो में आपको सब मैं बताऊंगी एलिजिबिलिटी क्या है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल गो टू लिंक्डइन. आई होप एवरीवन नोज अबाउट लिंक्डइन, इफ नॉट देन आई विल मेक अ वीडियो फॉर दैट आल्सो, यू कैन कमेंट इन द कमेंट बॉक्स बिलो. लिंक्डइन पे आजकल लोग मतलब हायरिंग चल रही है इनकी, मतलब करियर वाले पोर्टल पे अभी है नहीं, जहाँ जैसे मैंने तो मेन करियर पोर्टल से ही किया था इनके बायजूस से. अभी आप लिंक्डइन पे जाओ और जस्ट सर्च फॉर वर्क फ्रॉम होम बायजूस ऐसे करके, तो उसमें आपको ये मिलेगा. आई विल शो यू एंड देन उसमें एक फॉर्म आएगा. First we will go through the eligibility and then I will show you how to fill that form. So keep watching. So ये एक open position है यहाँ पे, academic specialist for English. Okay, English subject के लिए है ये. And I will show you what all are the eligibility criteria for this, जो कि बहुत ही important है. ठीक है. So roles and responsibility, helping the master tutor to conduct online video sessions and creating a positive learning environment. तो इसमें basically क्या होता है, अभी जो इन्होंने एक नया module कह सकते हैं आप इसको, जो इन्होंने start किया है वो है two teacher advantage का. ठीक है, just a second, yeah, sorry. two teacher advantage में क्या होता है, they will teach you everything but still मैं आपको थोड़ा brief में बता देती हूँ.
इसमें टू टीचर्स होते हैं, एक होता है मास्टर ट्यूटर और एक होता है आपका जो हम लोग बेसिकली जो पार्ट टाइमर्स होंगे, मैं तो पार्ट टाइम से हूँ तो आई विल बेसिकली शेयर एवरीथिंग अबाउट द पार्ट टाइम जॉब जो होता है. एक मास्टर ट्यूटर होता है और एक मेन ट्यूटर होता है, ठीक है. तो इसमें क्या होता है, मास्टर ट्यूटर की जो वीडियोस होती है वो ऑलरेडी पोर्टल पे अवेलेबल होती है, लेकिन उसमें क्या होता है कि जो ऑनलाइन क्लास चलती है वो समझाने के लिए कोई लाइव कोई टीचर भी होना चाहिए. तो वो जो लाइव टीचर होता है वो ये मेन टीचर होता है. तो अब इसमें क्या करना है, ठीक है, तो यू हैव टू बेसिकली मेक द वीडियो सेशन इन अ पॉजिटिव एनवायरमेंट, और मास्टर ट्यूटर जो समझा रहा है उसको आपको और ज्यादा डाउट सॉल्विंग वे में करना है फ्रॉम ग्रेड्स 4 to 10, ये है. देन क्लैरिफाइंग द डाउट्स यूजिंग द चैट बॉक्स. तो उसमें आपकी जो ट्रेनिंग होगी 1.5 महीने की, वो आपको सब कुछ समझाएंगे कि कैसा होता है पोर्टल, कहाँ पे कैसे यूज करना है, क्या क्या उसमें ऑप्शंस होते हैं बच्चों के लिए और आपके लिए, कैसे आप बच्चों से कम्युनिकेट करोगे, ठीक है. प्रोवाइडिंग एरर फ्री स्टेप टू स्टेप सोल्यूशन, देन हेल्पिंग स्टूडेंट स्ट्रेंथन देयर इंग्लिश लैंग्वेज एक्विजिशन, बिकॉज ये इंग्लिश लैंग्वेज के लिए है तो इसलिए इसमें आपको इंग्लिश सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी चीजें हैं वो आपको सब कुछ समझानी पड़ेगी. देन वॉट ऑल वॉट एल्स डू वी हैव, देन वी हैव एन आइडियल कैंडिडेट शुड हैव इम्पेकेबल इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स. सो आप जानते हैं कि ये इंग्लिश के लिए है बेसिकली पोजिशन, तो आपको इंग्लिश तो बेस्ट होनी चाहिए. आपका ग्रेजुएशन भी अगर आपने इंग्लिश में करी हुई हो तो वो दैट इज अनदर प्लस पॉइंट फॉर यू, सो यू कैन डू दैट, मतलब आप यू कैन मेक श्योर अबाउट दैट. देन वॉट एल्स इज देयर, इम्पेकेबल इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स है, मास्टर एट मल्टीटास्किंग. मल्टीटास्किंग इज वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस जॉब गाइज, जब आप करने लगोगे तो आपको पता चलेगा. एक्यूट अंडरस्टैंडिंग ऑफ चाइल्ड एंड टीनेजर रिटन कम्युनिकेशन पैटर्न्स, लिंगो एंड देयर एबिलिटी टू रिस्पॉन्ड, सो यू कैन गो थ्रू ऑल ऑफ दिस ऑन योर ओन. तो वी विल कम टू एलिजिबिलिटी, शुड बी एटलीस्ट अ बैचलर्स डिग्री, ठीक है. नो दिस इज द बेस्ट पार्ट, नो प्रायर एक्सपीरियंस इन टीचिंग इज रिक्वायर्ड. एक्सपीरियंस ऑफ फ्रेशर्स बोथ इसमें अप्लाई कर सकते हैं, बिकॉज दे आर गिविंग अस द लिबर्टी टू यू नो दे इज सो गुड, वो आपको खुद ट्रेन भी करेंगे. अगर आप टीचिंग टीचिंग में नहीं भी, आपको नहीं भी आता है पढ़ाना, बट यू स्टिल हैव द स्पार्क, यू स्टिल हैव द पैशन, और यू फील लाइक यू आर अ गुड स्पीकर, इफ यू कैन यू नो कन्वे योर मैसेज टू द स्टूडेंट सिटिंग इन फ्रंट ऑफ यू ऑन द अदर स्क्रीन प्रॉपरली, तो आप यू शुड मस्ट, यू मस्ट गो फॉर दिस, ठीक है. बीए और एमए इंग्लिश, तो ये इंग्लिश की पोजीशन है, इस वजह से बीए या एमए इंग्लिश में होना चाहिए. एमए इज नॉट नेसेसरी, बैचलर से भी चलेगा, ठीक है. एंड एडवांस्ड इंग्लिश फॉरेन लैंग्वेज सर्टिफिकेशन लाइक TEFL, TESOL, TESL, आई डोंट नो अबाउट ऑल दिस थिंग्स, क्योंकि मैं साइंस बैकग्राउंड से हूँ, बट अगर आप इंग्लिश से हैं और अगर आप जानते हैं इन चीजों के बारे में, एंड इफ यू ऑल्सो पोजेस दिस पर्टिकुलर सर्टिफिकेट, तो आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छा होगा, यू कैन गो फॉर इट. देन देर इज बीएड और एमएड, अगेन दिस इज नॉट नेसेसरी, लाइक आई पर्सनली आई एम अंडर गोइंग बीएड राइट नाउ, तो मैंने जो मेरा सिलेक्शन हुआ था मैंने उन्हें खुद ही बोल दिया था कि मैं बीएड भी कर रही हूँ साथ में, दे हैड नो प्रॉब्लम विद इट बिकॉज मैंने पार्ट टाइम में ज्वाइन किया हुआ था, एंड अगर मैंने फुल टाइम में भी किया होता देन ऑल्सो दे वुड हैव हेल्प्ड मी आउट, और दे वुडंट हैव, दैट वुडंट हैव बीन अ प्रॉब्लम, बिकॉज इसमें जो वर्किंग आवर्स होते हैं वो भी बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल होते हैं, मैं आपको वो भी अभी बताऊंगी. All right, let's move forward now. Then, as you can see, this is a work from home position and it is full time employment. ये वाली जो position निकली है ये full time के लिए है, ठीक है. मैंने apply किया हुआ था part time के लिए because right now I am doing my BEd and I am studying for other things also. लेकिन अगर आपके पास time है तो आप full time में भी कर सकते हो. Full time का जो मुझे पता है उसका time होता है सुबह 9:30 बजे से, no, 10:30 बजे से रात को 9 बजे तक, आई थिंक यही टाइम होता है. आप कंफर्म कर सकते हो, बट मेरे हिसाब से होता है. आई एम नॉट फॉल्सिफाइंग एनीथिंग, मैं कोई फॉल्स इन्फॉर्मेशन देना नहीं चाहती, इसलिए ये एक डाउट में है मेरा, ठीक है. मेरा पार्ट टाइम का है तो उसका मैं आपको टाइम बताती हूँ क्या होता है. 3:30 PM से होता है 8 बजे तक होता है, ये मेरा टाइम है. तो मेरे पास दो टाइम स्लॉट थे, एक तो ये था और एक जो मुझे उन्होंने दिया था कि आप ये भी कर सकते हो वो था 5:30 to 10 PM. बेसिकली 4 से 4.5 घंटे होता है पार्ट टाइम का, ठीक है. और कॉम्पनसेशन इन्होंने दिया है जो फुल टाइम के लिए दे रहे हैं वो 4 lakh per annum है, फिक्स्ड अप टू 75,000 वेरिएबल, ये आपके इंसेंटिव पे डिपेंड करता है. तो फिक्स्ड आपका 4 lakh per annum है यहाँ जहाँ पर, लेकिन पार्ट टाइम में ये अलग होता है. पार्ट टाइम में आपका फिक्स्ड होता है 25K प्लस अप टू 8K आपका इंसेंटिव होता है, जो कि आपको तब मिलेगा जब आप क्लासेस लेना शुरू कर दोगे. एज ऑफ नाउ मैंने क्लासेस लेनी शुरू नहीं करी है, इस वजह से इस बारे में तो मैं कुछ कह नहीं पाऊंगी, बट जो बेसिक पे होती है वो 25K होती है, उसमें से थोड़ी सी जीएसटी टैक्स डिडक्शन होती है, वो सब कट कुटा के 23K इतना तो हाथ में आ जाता है, 23.8 आ जाता है. 800 रुपये ये आपको इंटरनेट के लिए भी देते हैं, इंटरनेट अलाउंस के नाम पे देते हैं, ठीक है, मिल जाए, मतलब सही है, इतना कोई हेल्पफुल भी नहीं होता, बट इट्स ओके, इट्स फाइन. द मेन पार्ट इज आपको इसमें बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस मिलेगा, यू विल गेट टू लर्न अ लॉट, आपको बहुत कुछ आ जाएगा. एंड अनदर इम्पॉर्टेंट थिंग विच आई वॉन्ट टू शेयर इज दे विल गिव यू
ऑल द टूल्स दैट आर रिक्वायर्ड. जब आपकी ट्रेनिंग हो जाएगी उसके बाद जो भी आपको टूल्स चाहिए बच्चों को पढ़ाने के लिए वो सब आपको ये देंगे. जैसे कि लैपटॉप देंगे, देन दे विल गिव यू दिस पेन टैबलेट. दिस इज अ पेन टैबलेट विच आई हैव बीन यूजिंग. इसमें ये पेन आता है एंड ये पेन टैबलेट होता है साथ में. दे विल ऑल्सो गिव यू अ वेब कैमरा विच आई एम यूजिंग राइट नाउ एंड दे गिव यू जस्ट अ मिनट. दे गिव यू दिस लैपटॉप बैग. मेरे बैग की बहुत बुरी हालत हो रही है अभी. या दे गिव यू दिस लैपटॉप बैग अलॉन्ग विथ अ लैपटॉप. ठीक है, सब आपको ये एसेट्स देंगे वो लोग. The company will provide you these things, but you have to take care of them. You should not damage them at all, because if at any time you choose to move away from the company, you will have to submit all these document assets back, and they should be in working condition. So, उस चीज का आपको खास ध्यान रखना होगा. So, this was all about it. कि criteria क्या है and what is the compensation and pay and everything. So, I think it will be helpful for you. Go through it. Work from home. Byju's jobs. ठीक है, just go over there. ये आपको मिला है एक अकेडमी स्पेशलिस्ट इंग्लिश. सो ये जो वैकेंसी है ये इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए. सो लेट्स गो ओवर देयर एंड सी. अप्लाई ऑन लिंक्डइन. आई होप ऑल ऑफ यू हैव एन अकाउंट ऑन लिंक्डइन. अगर आपके पास नहीं है देन आई विल पुट अप अनदर वीडियो टू शो यू कि लिंक्डइन क्या होता है, उसमें लोग क्या करते हैं, व्हाट इज इट ऑल अबाउट. सो दैट विल बी अनदर वीडियो. जो लिंक्डइन होता है वो बेसिकली एक जैसे shaadi.com होता है शादी के लिए, Amazon होता है शॉपिंग के लिए, उसी तरीके से लिंक्डइन होता है आपके जॉब सर्च के लिए. ठीक है, जॉब सर्च के लिए आप लिंक्डइन पे प्रोफाइल बनाते हैं. All right, so now we have this whole application. ठीक है, तो इसमें आपकी सारी डिटेल्स मांगी हुई है. तो यू मस्ट पुट एवरीथिंग. सो आई विल शो यू फ्रॉम द बिगिनिंग. इसमें आपको पूछा गया है पुट योर ईमेल एड्रेस, वो आप डालिए. विच वर्नैकुलर लैंग्वेज आर यू कंफर्टेबल विथ. तो अगर आप इंग्लिश के अलावा कोई भी वर्नैकुलर लैंग्वेज जानते हैं, हिंदी इज ऑल्सो इंक्लूडेड इन इट, तो आप वो डाल सकते हैं. तमिल, बंगाली, मलयालम, हिंदी, तेलुगु, मराठी, कन्नड़, एनीथिंग. इसका क्या रीजन होता है कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो प्रेफर करते हैं कि उन्हें उनके अपने वर्नैकुलर लैंग्वेज में कोई क्लासेस मिल जाए, बिकॉज इट इज ईजियर टू अंडरस्टैंड. तो इस वजह से ये लोग ये इन्फॉर्मेशन भी मांगते हैं. देन पुट योर फुल नेम, अगेन योर ईमेल एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर डालिए अपना, डिग्री किस स्ट्रीम में है आपकी वो डालिए, आर्ट, साइंस, कॉमर्स, इंजीनियरिंग, एनीथिंग. तो जैसा मैंने आपको पहले बताया था, द बेसिक नेसेसिटी इज दैट यू मस्ट बी अ ग्रेजुएट, एंड अपार्ट फ्रॉम दैट you must have a stable internet connection and a wi-fi specifically and a camera, a laptop with a web camera. agar aapke paas web camera nahi hai to aap wo aaram se khareed sakte hai, it is very easily available online. okay, let's move forward. then there is year of completion of bachelor's degree, highest qualification, specialization, anything. agar aapne masters kari hai to aap wo bhi dal sakte hai, phd kari hai wo bhi dal sakte hai, anything. teaching experience both online or offline. theek hai, to isme दिस इज द बेस्ट पार्ट. आपके पास एक्सपीरियंस नहीं भी है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं. इट इज नॉट नेसेसरी दैट यू मस्ट हैव सम एक्सपीरियंस, बिकॉज दे आर गोइंग टू ट्रेन यू फॉर एवरीथिंग. आपकी प्रॉपर ट्रेनिंग कराई जाएगी जो कि 1.5 महीने की चलती है, इन विच दे विल टीच यू ईच एंड एवरीथिंग. यू डू नॉट हैव टू वरी अबाउट दैट. जस्ट गिव योर बेस्ट फॉर द इंटरव्यू प्रोसेस. जो भी डेमो वीडियो वगैरह होता है वो आप अच्छे से कीजिए, बाकी चीजें आप भूल जाइए, वो आपको वो लोग समझा देंगे. डू यू हैव एनी इंग्लिश सर्टिफिकेट्स, टेसॉल, केल्टा, एनीथिंग यू कैन पुट. क्लास 10, क्लास 12, बैचलर्स डिग्री. And how immediately can you join? So, आप वो डालिए यहाँ पे. And after that, you have to also put your internet speed in MBPS. ठीक है, तो इसके लिए आप क्या करते हो? Just open a fresh tab. इसमें please share the screenshot of your current internet speed. Check via speedtest.net. Okay, they have also given a link, so we can check it through that particular website also. Okay, ये उन्होंने link दिया हुआ है. इस link से भी आप check कर सकते हैं. So it has already detected कि मेरा जो है Airtel है, PowerNet. So there, it is running the speed test right now, जैसा कि आप देख सकते हैं. तो आप यही यूज कीजिएगा, ठीक है, जो इन्होंने दिया हुआ है ना. What is this? speedtest.net. आप यही यूज करिएगा और अपना आपका स्पीड टेस्ट का जब इसमें रिजल्ट आ जाएगा, इसमें लिखा हुआ, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड का आपका मेरा स्पीड है 122.81 Mbps, ठीक है, और अपलोड का है 102.92. ये हो गया. Then you have to take a screenshot. Now how will you do that? आप जाइए स्निपिंग टूल. ये हर लैपटॉप में होता ही है. जस्ट गो टू स्निपिंग टूल. ये यहाँ पे एक छोटा पेज खुलेगा, न्यू पे क्लिक कीजिए. या दैट इज इनफ. और इसको जस्ट टेक दिस पिक्चर लाइक दिस. ये आपकी पिक्चर आ गई. सेव, यू विल सेव दिस. मैं अभी सेव नहीं कर रही हूँ, बट आई एम जस्ट शोइंग यू. ये कैप्चर आपका सेव हो जाएगा. इसको सेव करने के बाद में यू विल गो बैक.
to this, where the heck is it? Yeah, so then you will. What the hell, man? Where is it? Where is that form? Okay, sorry. फिर आप इसमें जाओ एंड जस्ट एड दिस फाइल, ठीक है? सिलेक्ट द डिवाइस यू हैव, लैपटॉप या डेस्कटॉप, टैबलेट या स्मार्टफोन. तो इट इज प्रेफरेबल कि आपके पास लैपटॉप या डेस्कटॉप हो, क्योंकि टैबलेट या स्मार्टफोन में इतनी सारी चीजें आप नहीं हैंडल कर पाओगे. तो फाइल्स दैट दे आर गोइंग टू गिव यू, दे आर गोइंग टू बी हैवी एंड दे रिक्वायर अ लॉट ऑफ स्पेस. तो फिर इसीलिए इट इज रिकमेंडेड, इट इज नॉट जस्ट रिकमेंडेड, इट इज मैंडेटरी दैट यू हैव अ लैपटॉप विद अ वेब कैमरा एंड अ गुड इंटरनेट स्पीड, ठीक है? देन यू अपलोड योर रेज्यूमे एंड आई हियर बाय डिक्लेयर दैट ब्ला ब्ला ब्ला, ये आप सब कुछ कर दो एंड देन यू जस्ट प्रेस सबमिट. ठीक है, दिस इज देयर बेसिक फॉर्म विच दे आर मेकिंग एवरीबडी फिल. इसके बाद ये लोग सारी जो है वो करते हैं, फर्दर प्रोसेस करते हैं. तो फर्दर प्रोसेस में आपको मैं बताती हूँ क्या होता है. अभी जिसमें मैंने अप्लाई किया था वो वाला लिंक यहाँ से गायब हो गया, बट बेसिकली क्या होता है, डेमो वीडियो डालना होता है. ठीक है, सो गाइज, वी हैव कम टू वर्ड्स द एंड ऑफ द फर्स्ट पार्ट ऑफ दिस वीडियो, जिसमें मैंने आपको सब कुछ बताया है कि कैसे यू कैन अप्लाई फॉर द ओपन पोजिशन ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज. इंग्लिश के लिए अभी है यहाँ पर, तो आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं वो आई हैव टोल्ड यू. एंड नाउ इन द फ्यूचर वीडियो आई विल शो यू हाउ टू मेक द डेमो वीडियो एंड हाउ टू अपलोड इट. ठीक है, सो आई होप दैट यू लाइक्ड दिस वीडियो एंड इट वॉज ऑफ हेल्प एंड आपको इससे इन्फॉर्मेशन मिली होगी. सो कीप वॉचिंग माई चैनल एंड ऑल्सो डू नॉट फोरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब एंड गिव अ थम्स अप अगर आपको अच्छा लगा हो देख के. एंड ऑल्सो फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम. So keep watching and I will see you and I will update you with the next video very soon. So till then, goodbye and have a good day.